वॉशिंग मशीन का काम क्या है? वॉशिंग मशीन जीवन में कैसे नुकसान देती है? वॉशिंग मशीन का काम है चर्निंग करना। अगर वॉशिंग मशीन साउथ ईस्ट में है तो वो आपके जीवन में पैसों को धो देगी। अगर वॉशिंग मशीन आपकी नॉर्थ ईस्ट में है तो दिमाग में जो पीस ऑफ माइंड चाहिए वो आपके दिमाग में पूरे टाइम चर्निंग और पूरे टाइम दिमाग में टेंशन बनी रहेगी। अगर आप कहते हैं कि हम वॉशिंग मशीन कहाँ रखें, तो सर्वोत्तम दिशा है ईस्ट ऑफ साउथ ईस्ट। अगर वो ना मिले तो WNW और नॉर्थ वेस्ट, इन तीनों दिशाओं में आप रख सकते हैं, जहाँ पे आपको वॉशिंग मशीन हमेशा फ़ायदा देगी।